आपके पास ओप्पो फाइंड X9, X9 प्रो या और कोई फ़ोन है, तो यहाँ पे आप कैमरा साउंड कैसे बंद कर सकते हैं? तो उसके लिए सबसे पहले आपको कैमरे को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जब भी आप यहाँ पे कोई सी भी फ़ोटो क्लिक करते हैं, तो आपको कुछ इस टाइप से आवाज़ आती है। अगर आपको इसको बंद करना है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको 3 लाइन्स पे जाना है, सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। तो आपको यहाँ पे शटर साउंड का ऑप्शन दिख जाता है, आप इसको यहाँ से बंद कर देंगे, तो आप अब यहाँ पे कितनी भी फ़ोटो क्लिक कर लें, तो आपको आवाज़ नहीं आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से, यहाँ पे फ़ोटो सारी आ जा रही हैं। बट कभी-कभी क्या होता है कि आप बैक कैमरे से फ़ोटो क्लिक कर रहे होते हो, आपको पता भी नहीं चलता आपकी फ़ोटो यहाँ पे क्लिक हो रही है या नहीं हो रही है, कोई भी पर्सन बताता भी नहीं है। तो उस सिचुएशन में आप अपना पोज़ भी चेंज नहीं कर पाते, तो उस सिचुएशन में आप यहाँ पे इसको ऑन कर सकते हैं, तो इससे आपको पता भी लग जाएगा कि आपकी फ़ोटो क्लिक हो रही है और आप यहाँ पे अपने पोज़ीशन को भी चेंज कर सकते हैं। तो इस टाइप से यहाँ पे आप कैमरा शटर साउंड की सेटिंग कर लेंगे, इसको ऑफ कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।